हेलो दोस्तों, आज हमारे पास आईफोन है जो कि वॉल्यूम का प्रॉब्लम है, साउंड का प्रॉब्लम है, कॉलिंग पे बात करने से आवाज़ कम आती है, एयर स्पीकर का प्रॉब्लम है। आज इसे हम सेटिंग से ठीक करने वाले हैं। कॉलिंग पे बात करने से हमें आवाज़ कम सुनाई देती है। तो पहले तो हम वॉल्यूम साइड वाला पे फुल करके ट्राई करेंगे, उसके बाद हम सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग को ओपन करेंगे। सेटिंग को ओपन करने के बाद हम नीचे क्या आएंगे, यहाँ पे 5 नंबर वाले ऑप्शन को हम ओपन करेंगे और इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हमने टच में जाना है, टच को ओपन करेंगे। टच को ओपन करने के बाद हम नीचे में आएंगे, नीचे में कॉल ऑडियो पे आएंगे। कॉल ऑडियो को ओपन करेंगे। कॉल ऑडियो को ओपन करने के बाद हमारा ये जो है ऑटोमेटिक पे ही होना चाहिए, ब्लूटूथ और स्पीकर पे नहीं होना चाहिए। इस पे हम रहने देंगे। उसके बाद हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद हम नीचे की ओर आएंगे, नीचे की ओर आएंगे और देखिए हेयरिंग डिवाइस पे आएंगे। हेयरिंग डिवाइस को ओपन करेंगे। हेयरिंग डिवाइस के बाद ओपन करने के बाद ये दोनों जो है वो ऑफ ही होना। बैक आने के बाद इसको हम बैक कर लेंगे। उसके बाद बैक आने के बाद ऑडियो पे जाएंगे। ऑडियो पे जाने के बाद ये ऑडियो है, ऑडियो पे जाएंगे, ऑडियो ओपन करेंगे। उसके बाद देखेंगे फ़ोन नॉइज़ कैंसिलेशन, इसको हम ऑफ़ करेंगे। फ़ोन नॉइज़ कैंसिलेशन को ऑफ़ करेंगे। इसको ऑफ कर दिया। उसके बाद फिर से बैक आएंगे। बैक आने के बाद हम ऊपर की ओर जाएंगे, एक और बैक आएंगे। उसके बाद देखिए जनरल में जाएंगे। जनरल में जाने के बाद ओपन करेंगे, अबाउट फ़ोन में जाएंगे। अबाउट में जाएंगे, जिसको सॉफ्टवेयर अपडेट करना होता है। कई बार ऐसा होता है कि सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम से लेटेस्ट वर्जन अपडेट नहीं होने के कारण से भी प्रॉब्लम आता है, तो हम पहले इसे सॉफ्टवेयर अपडेट करके भी ट्राई करेंगे। सॉफ्टवेयर हमारा अपडेट है, लेटेस्ट वर्जन है, तो इसके बाद हम बैक आ जाएंगे। आपका भी सॉफ्टवेयर अपडेट होना चाहिए। उसके बाद बैक आने के बाद हम नीचे की ओर आएंगे। ट्रांसफ़र और रीसेट फ़ोन है, आईफोन है, इस पर हम टिक करेंगे, ट्रांसफ़र और रीसेट ऑप्शन पे। इसके बाद रीसेट पे जाएंगे। रीसेट पे जाने के बाद रीसेट पे टिक करेंगे। एरीज ऑल डाटा पे नहीं जाएंगे। रीसेट पे जाने के बाद आपको ये देखिए रीसेट ऑल सेटिंग पे जाएंगे। सबसे फर्स्ट वाला जो ऊपर वाला पे है, रीसेट ऑल सेटिंग में जाएंगे। हम फ़ोन को रीसेट ऑल रीसेट मार देंगे। जो हमारा पासवर्ड है इस पर पासवर्ड देंगे। उसके बाद फ़ोन ऑल रीसेट हो गया और आपका प्रॉब्लम ये है जो वॉल्यूम का है वो सॉल्व हो जाएगा। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा है? अगर जो हमारा वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो प्लीज़ हमारा चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके जाइए, लाइक करके जाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो करके ज़रूर जाइएगा।